નમસ્કાર મિત્રો સ્વાગત છે આપ સર્વનું તમારી પોતાની યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાશાળામાં ધોરણ આઠની છે નવી સ્વ અધ્યયન પોથી આવી ચૂકી છે આપણી ચેનલ ઉપર આ નવ વિશ્વ અધ્યયન પોથીના બધા જ વિષયના બધા જ પાઠના સંપૂર્ણ સોલ્યુશનના વિડીયો પ્લસ પીડીએફ બંને મૂકવામાં આવે છે જેની લિંક તમને નીચે ડિસ્ક્રિપ્શન બોક્સની અંદર મળી જશે તો ચાલો વિદ્યાર્થી મિત્રો શરૂઆત કરીએ ધોરણ છની નવી સ્વ અધ્યયન પોથીના ભાગ નંબર ત્રણના હિન્દી વિષયના પાઠ નંબર સાત બુજો તો જાણ

नंबर जाओ, जागो भी सोया मत करो गोपी। नंबर चार यशपाल कल जाएगा पालक नंबर पाँच संतरामपुर एक शहर है संतरा नंबर छ हमसे बच के रहना से प्रश्न नंबर बे निम्नलिखित पहेलियों को सुलझा उत्तर लिखिए नंबर एक एक नगर में ढेरों चोर चोरों का मुख काला पूछ पकड़ कर खींच दो झट हो जाए माचिस नंबर मारो तो डंडा खाओ तो हमने वह अपने खेत में उगाई नंबर त्रन काली काली माँ लाल लाल बच्चे जिधर इधर झाए माँ उधर झाए बच्चे रेलगाड़ी नंबर चार दो सुंदर लड़के दोनों एक रंग के एक बिछड़ जाए तो दूसरा काम न आए जूता नंबर पाँच धागे से धागा जोड़े जो इसमें झाए वो फंस जाए बिना पानी के घर बनाए वह कारीगर कैसा मकड़ी प्रश्न नंबर त्रन निम्नलिखित शब्दों का वाक्य में प्रयोग कीजिए नंबर एक पानी पानी बह रहा है नंबर बे चांद रात को चांद काफी प्यारा लगता है नंबर तरन चिड़िया चिड़िया उड़ रही है नंबर चार विचित्र ये चित्र विचित्र है नंबर पाँच नदी गंगा पवित्र नदी है छ हरियाली यहाँ हरियाली छाई हुई है प्रश्न नंबर चार उदाहरण के अनुसार समान प्रांश वाले शब्द लिखे नंबर एक गगन मगन लगन छगन झगन नंबर बे नैतिक वैदिक रैखिक दैनिक सैनिक नंबर तर सुंदरता नैतिकता उदारता विचारता समानता नंबर चार अधिपति ભૂપતિ સેનાપતિ રાષ્ટ્રપતિ નગરપતિ નંબર પાંચ પીલા નીલા લીલા શીલા ગીલા વિદ્યાર્થી મિત્રો ધોરણ ત્રણ થી આઠ ની જે નવી સ્વાધ્યાન પોથી આવી છે બે હાજર ચોવીસ પચીસ જેમાં બધા જ ભાગના તમામ વિષયના સોલ્યુશનની પીડીએફ અને બુક મેળવી શકો છો બુક મેળવવા માટે કોન્ટેક્ટ નંબર ઉપર કોન્ટેક કરી શકો છો અને પીડીએફ આપણી ઓશન કોચિંગ ક્લાસીસ જે એપ્લિકેશન પરથી તમે મેળવી શકો છો પ્રશ્ન નંબર પાંચ निम्नलिखित शब्दों में से विशेषण ढूंढ कर उनका वाक्य में प्रयोग कीजिए नंबर एक काला वह काला कौवा है नंबर बी, दस कक्षा में दस बच्चे बैठे थे नंबर त्रन सच्चा वह सच्चा आदमी है नंबर चार लंबा वह लंबा आदमी भीड़ में आसानी से दिख रहा है नंबर पाँच थोड़ा चाय में थोड़ा कम चीनी डाला करो प्रश्न नंबर छह नीचे दिए गए पहले कोष्टक में से फल और सब्जियों के नाम ढूंढ कर लिखिए सेब टमाटर मूली गोभी मटर प्रश्न नंबर सात उचित स्थान पर विराम चिन्ह लगाइए नंबर एक तुम कौन सी कक्षा में पढ़ते हो तुम कौन सी कक्षा में पढ़ते हो नंबर दो अरे कितना सुंदर बालक है अरे उद्गार चिन्ह कितना सुंदर बालक है उद्गार चिन्ह नंबर जोर का धमाका हुआ जोर का धमाका हुआ उद्गार चिन्ह नंबर चार नन्ही बोली अल्प विराम अवतरण जन्म भलाई करना मेरा स्वभाव है पूर्ण विराम नंबर पांच तुम कहाँ रहते हो तुम कहाँ रहते हो कृष्ण चिन्ह प्रश्न आठ निम्नलिखित शब्दों के अर्थ शब्दकोश में से ढूंढ कर लिखे नंबर एक भूतल धरती का ऊपरी भाग नंबर बे हस्त हाथ नंबर तरण पहली समस्या नंबर चार भीतर अंदर नंबर पांच अस्थि हड्डी नंबर छ बाधा अवरोध प्रश्न आठ ब शब्दों को शब्दकोश के क्रम में लिखे आकाश कांटे चिड़िया पपीता पूजन पेड़ सफल क्षमा प्रश्न नंबर नौ कोष्टक में उचित शब्द लिखिए किसी को खाने के लिए कहा कहना नंबर नंबर शरीर भगवान शंकर की पत्नी उमा पार्वती नंबर चार आकाश गगन भय नभ आसमान नंबर पांच गज के समान चाल चलने वाली गज गामिनी प्रश्न नंबर दस नीचे दिए गए चित्रों में क्या भेद है ढूंढकर लिखिए जो ये नंबर पहले चित्र में दो पक्षी उड़ रहे हैं दूसरे चित्र में पक्षी नहीं दिखाई दे रहे नंबर बी पहले चित्र में दीवार पर दो ईंट रखी हुई है दूसरे चित्र में दीवार पर एक ईंट रखी हुई है नंबर 3 पहले चित्र में बहुत सारी घास है दूसरे चित्र में थोड़ी सी ही घास है नंबर 4 पहले चित्र में तीन पत्थर दिखाई दे रहे हैं, दूसरे चित्र में पत्थर नहीं दिखाई दे रहे हैं। नंबर पाँच पहले चित्र में आदमी के टाइम में कलर किया हुआ है दूसरे चित्र में आदमी के टाइम में कलर किया हुआ नहीं है नंबर छह पहले चित्र में घर में दो खिड़की दिखाई दे रही है दूसरे चित्र में घर में एक ही खिड़की दिखाई दे रही है તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી આપણે મળીશું જે બીજા વિષયની નવી સ્વ પોથીના સંપૂર્ણ સોલ્યુશન સાથે આ વિડીયોની લિંક તમે તમારા મિત્રો દોસ્તોને જરૂરથી શેર કરી દેજો જેથી તે લોકોને આ સોલ્યુશનનો લાભ મળી રહે